बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेक्चर नंबर 8 फिज़िक्स। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। इसके लिए जो पहले आप पिछले टॉपिक में पढ़ चुके हो, दो अपोजिटली चार्ज पैरेलल प्लेट्स को कंसीडर किया था, तो इसमें भी हम दो अपोजिटली चार्ज पैरेलल प्लेट्स लेंगे और उन दोनों को कुछ डिस्टेंस पे एक दूसरे से रख देंगे। एक को ए पॉइंट पे रख दिया और दूसरी को बी पॉइंट पे रख दिया। अब चार्ज पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ मूव करते हैं, यानी ऑटोमेटिकली चार्ज, अगर हम दोनों प्लेट्स के सेंटर में कोई चार्ज क्यू नॉट रख दें तो वो पॉजिटिव प्लेट से नेगेटिव की तरफ मूव करेगा और इस तरह मोशन की वजह से वो काइनेटिक एनर्जी गेन कर लेगा। लेकिन अगर हम ये चाहते हैं कि इस चार्ज को ए पॉइंट से बी की तरफ मूव करें अगेंस्ट द इलेक्ट्रिक फील्ड, तो फिर हम इस पे कुछ फोर्स लगाएंगे और वर्क करेंगे, वो इसमें एज पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो जाएगा। लेट अस कंसिडर अ पॉजिटिव चार्ज क्यू नॉट विच इज़ अलाउड टू मूव इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस्ड बिटवीन टू अपोजिटली चार्ज पैरेलल प्लेट्स एज शोन इन फिगर 12.21A। द पॉजिटिव चार्ज विल मूव फ्रॉम प्लेट बी टू ए एंड विल गेन काइनेटिक एनर्जी। इफ इट इज टू बी मूव्ड फ्रॉम ए टू बी, एन एक्सटर्नल फोर्स इज नीडेड टू मेक द चार्ज मूव अगेंस्ट द इलेक्ट्रिक फील्ड एंड विल गेन पोटेंशियल एनर्जी। लेट अस इम्पोज अ कंडीशन दैट एज द चार्ज इज मूव्ड फ्रॉम ए टू बी, it is moved keeping electrostatic equilibrium, that is it moves with uniform velocity. This condition could be achieved by applying a force F equal and opposite to QE at every point along its path as shown in figure 12.21b. The work done by the external force against the electric field increases electric potential energy of the charge that is moved. Let WAB be the work done by the force in carrying the positive charge Q naught from A to B while keeping the charge in equilibrium. The change in its potential energy will be equal to delta W, which is equal to WAB. The change in potential energy can be represented as delta U is equal to UB minus UA. Then we can write UB minus UA is equal to WAB, where UA and UB are defined to be the potential energies at points A and B respectively. To describe electric field, we introduce the idea of electric potential. The potential difference between two points A and B in an electric field is defined as the work done in carrying a unit positive charge from A to B while keeping the charge in equilibrium, that is delta V, which is potential difference, will be equal to VB minus VA, and this will be equal to WAB over Q naught. As WAB is equal to delta U, so we can write delta U over Q naught. Delta V is equal to delta U over Q naught, where VA and VB are defined electric potentials at point A and B respectively. Electric potential energy difference and electric potential difference between the points A and B are related as delta U is equal to Q delta V, and this will be equal to WAB. Thus, the potential difference between the two points can be defined as the difference of the potential energy per unit charge. As the unit of potential energy is joule, equation 12.23 shows that the unit of potential difference is joule per coulomb, and it is known as volt. It means 1 volt is equal to 1 joule per 1 coulomb. That is, a potential difference of 1 volt exists between two points if work done in moving a unit positive charge from one point to the other keeping equilibrium is 1 joule.
ये 1 वोल्ट की डेफिनेशन है जिसको मैं रिपीट कर देती हूँ, इम्पॉर्टेंट है, इसको आपने ऐसे ही वर्ड टू वर्ड याद करना है। द पोटेंशियल डिफरेंस अ 1 वोल्ट एग्जिस्ट बिटवीन 2 पॉइंट्स इफ वर्क डन इन मूविंग अ यूनिट पॉजिटिव चार्ज फ्रॉम 1 पॉइंट टू अदर कीपिंग इक्विलिब्रियम इज 1 जूल। In order to give a concept of electric potential at a point in an electric field, we must have a reference to which we assign 0 electric potential. This point is usually taken at infinity. Thus, in equation 12.23, if we take A to be at infinity and choose VA is equal to 0, infinity पे potential को आमतौर पर 0 लिया जाता है, तो हम A point को इन्फिनिटी तक ले जाएंगे और इस तरह यहाँ पे जो पोटेंशियल होगा वी ए वो 0 हो जाएगा। द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट बी विल बी वी बी विल बी इक्वल टू डब्ल्यू इन्फिनिटी बी ओवर क्यू नॉट। और इस तरह हम चूँकि अब एक ही पॉइंट है, पहले ए और बी 2 पॉइंट्स थे तो हम ए भी मेंशन कर रहे थे, अब पोटेंशियल एट ए 0 है तो वी ए 0 हो गया। अब हमारे पास एक ही पॉइंट है तो हम सबस्क्रिप्ट ड्रॉप कर देंगे तो हमारे पास V इज इक्वल टू W ओवर क्यू नॉट आ जाएगा और ये ही हमारा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फार्मूला है, विच स्टेट्स दैट द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट एनी पॉइंट इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड इज इक्वल टू वर्क डन इन ब्रिंगिंग अ यूनिट पॉजिटिव चार्ज फ्रॉम इन्फिनिटी टू दैट पॉइंट कीपिंग इट इन इक्विलिब्रियम। ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की डेफिनेशन है। It is to be noted that potential at a point is still potential difference between the potential at that point and potential at infinity. Both potential and potential difference are scalar quantities because both W and Q naught are scalars. Next है छोटा सा point definitions है, electric field as potential gradient. इसमें हमने एक रिलेशनशिप इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी और पोटेंशियल ग्रेडियंट के दरमियान एस्टेब्लिश करना है। इन दिस सेक्शन वी विल एस्टेब्लिश अ रिलेशन बिटवीन इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी एंड पोटेंशियल डिफरेंस। एज अ स्पेशल केस लेट अस कंसीडर द सिचुएशन शोन इन फिगर 12.21b। द इलेक्ट्रिक फील्ड बिटवीन द टू चार्ज प्लेट्स इज यूनिफॉर्म, let its value be E. The potential difference between A and B is given by the equation VB minus VA is equal to WAB over Q naught, where WAB is equal to FD. Work का formula होता है ना आपके पास, force multiplied by the displacement. तो ये हमने WAB की बजाय FD लिख दिया और हमारे पास इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का फोर्स के साथ रिलेशन था। इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी होती है ना फोर्स एक्सपीरियंस बाय यूनिट पॉजिटिव चार्ज, तो इसमें हम इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी के साथ चार्ज क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो फोर्स हमारे पास आ जाएगी एफ इज इक्वल टू क्यू नॉट ई। तो इस तरह इसमें क्यू नॉट ई की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दें तो डब्ल्यू ए भी आपके पास हो जाएगा माइनस क्यू नॉट ई डी। द नेगेटिव साइन इज नीडेड बिकॉज एफ मस्ट बी अप्लाइड अपोजिट टू क्यू नॉट ई सो एज टू कीप इन इक्विलिब्रियम, क्योंकि चार्ज ऑटोमेटिकली बी से ए प्लेट की तरफ मूव करेगा, आपने उसको वहाँ रोकना है या ए से बी की तरफ लेके जाना है, तो इसलिए इसके साथ नेगेटिव साइन आएगा इसको इक्विलिब्रियम में रखने के लिए, मोशन से रोकने के लिए। विद दिस इक्वेशन 12.27 बिकम्स वी बी माइनस वी ए इज इक्वल टू माइनस क्यू नॉट ई डी ओवर क्यू नॉट। क्यू नॉट से क्यू नॉट कैंसिल हो जाएगा तो वी बी माइनस वी ए विल बी इक्वल टू माइनस ई डी आ जाएगा। यहाँ से अगर हम ई को एक साइड पे करें तो ई विल बी इक्वल टू माइनस वी बी माइनस वी ए ओवर डी, तो वी बी माइनस वी ए डेल्टा वी के इक्वल है, ई विल बी इक्वल टू माइनस डेल्टा वी ओवर डी। इफ़ द प्लेट्स ए एंड बी आर सेपरेटेड बाय इन्फिनिटेसिमली स्मॉल डिस्टेंस डेल्टा आर, द इक्वेशन 12.28 इज़ मॉडिफाइड एज, यानी डी की बजाय हम डेल्टा आर सब्स्टिट्यूट कर दें कि इनके दरमियान डिस्टेंस बहुत थोड़ा सा है उसको हम
डेल्टा आर कह रहे हैं, ई इज इक्वल टू माइनस डेल्टा वी ओवर डेल्टा आर, ये पोटेंशियल ग्रेडियंट का रिलेशन है। द क्वांटिटी डेल्टा वी ओवर डेल्टा आर गिव्स द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द रेट ऑफ चेंज ऑफ पोटेंशियल विद डिस्टेंस बिकॉज द चार्ज हैज बीन मूव्ड अलोंग अ फील्ड लाइन अलोंग विच द डिस्टेंस डेल्टा आर बिटवीन द टू प्लेट्स इज मिनिमम। इट इज नोन एज पोटेंशियल ग्रेडियंट। दस द इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी इज इक्वल टू द नेगेटिव ऑफ द ग्रेडियंट ऑफ पोटेंशियल। द नेगेटिव साइन इंडिकेट्स दैट द डायरेक्शन ऑफ ई इज अलोंग द डिक्रीजिंग पोटेंशियल। इसके साथ नेगेटिव साइन ये शो कर रहा है कि ई की डायरेक्शन अलोंग द डिक्रीजिंग पोटेंशियल है। अब इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी की यूनिट पहले आपने पढ़ी है शुरू में, जाउल न्यूटन पर कूलम पड़ी है, ठीक है। लेकिन यहाँ आपके पास ई इज इक्वल टू डेल्टा वी ओवर आर, डेल्टा आर है, डेल्टा वी की यूनिट है वोल्ट और आर की मीटर है, तो ये वोल्ट पर मीटर है। इसका मतलब ये है कि न्यूटन पर कूलम जो है वो वोल्ट पर मीटर के इक्वल होगा। उसको ये बाजू का शॉर्ट क्वेश्चन की फॉर्म में आ जाता है, शो दैट न्यूटन पर कूलम इज इक्वल टू वोल्ट पर मीटर। तो आपने इस तरह से फिर इसको करना है कि 1 वोल्ट पर मीटर, और वोल्ट किसके इक्वल होता है, जाउल पर कूलम के, तो इसकी जगह जाउल पर कूलम राइट करें, और जाउल होता है न्यूटन मीटर, फिर जाउल की जगह न्यूटन मीटर लिखें, और फिर ये मीटर और कूलम नीचे रहेगा, इस तरह मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा, तो न्यूटन पर कूलम के इक्वल वोल्ट पर मीटर आ जाएगा। आज के लिए इतना ही।